अस्सलाम वालेकुम विवर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होगे। वेलकम टू माय अनदर मिनी व्लॉग। तो आज का व्लॉग बड़ा ही मज़ेदार होने जा रहा है। हमारे घर बत्तख की डिश बन रही थी, सोचा आप लोग के साथ भी शेयर करती जाऊं। तो यहाँ पे जो है बत्तख का टफ प्रोसेस हो रहा है, क्लीनिंग करना इसको। तो यहाँ पे हम बहुत सारे जने लग गए हैं इसको क्लीन करने के लिए और यहाँ पे इसकी क्लीनिंग हो रही है। तो आप भी देखिए कैसे हम इसको क्लीन कर रहे हैं। क्लीनिंग के बाद इसको भून रहे हैं, भुनना ज़रूरी है, इससे अच्छा टेस्ट भी आता है और बत्तख और क्लीन होता है। तो यहाँ पे भुनने का प्रोसेस चल रहा है, एंजॉय। जब तक हमारा बत्तख भुन रहा है, अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर, लाइक और कमेंट ज़रूर करें। तो क्लीन करने के बाद, भुनने के बाद यहाँ पे हम इसको नाइफ़ से क्लीन कर रहे हैं अच्छे से। तो यहाँ पे देखिए कैसे इसको नाइफ़ से क्लीन कर रहे हैं। क्लीनिंग के बाद इसको अब हम कट कर रहे हैं, कटिंग प्रोसेस हो रही है यहाँ पे बत्तख की। कटिंग के साथ साथ आपको दिखाती जाऊंगी कि इसके साथ हम क्या बना रहे हैं। और साग है, यहाँ पे साग बनाएंगे हम इसके साथ। साग और बत्तख की बन रही है यहाँ पे डिश, जो बड़े ही मज़ेदार बन के आई है। होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो और इसमें आप ज़रूर बोले कि आपने ये डिश खाई है और कैसी लगती है आपको ये डिश। तब तक अल्लाह हाफिज़, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में।